हाय फ्रेंड्स, आपने अक्सर डायलॉग सुना होगा, अरे यार मेरे सर में दर्द है, मेरे पेट में दर्द है, मेरे हाथ में दर्द है, मुझे बुखार है, मुझे खांसी है, मुझे जुकाम है। आप इसको इंग्लिश में कैसे कहोगे? जब भी आपको इस तरीके के डायलॉग बोलने हैं, आई हैव के बाद में उस चीज का नाम लगा देना। जैसे मैंने कहा मेरे सर में दर्द है, आई हैव हेडेक। क्या बोलेंगे? आई हैव हेडेक। मेरे पेट में दर्द है, आई हैव स्टमक एक। क्या बोलेंगे? आई हैव स्टमक एक। मेरे हाथ में दर्द है, आई हैव हैंड एक। क्या बोलेंगे? आई हैव हैंड एक। मेरे गर्दन में दर्द है, आई हैव नेक एक। आई हैव नेक एक। ऐसी मैंने कहा मुझे जुकाम है, आई हैव कोल्ड। क्या बोलेंगे? आई हैव कोल्ड। मुझे खांसी है, आई हैव कफ। आई हैव कफ। मेरे बुखार है, आई हैव फीवर। आई हैव फीवर। टू गेट मोर थिंग्स प्लीज सब्सक्राइब द चैनल, लाइक शेयर ऑल्सो। थैंक यू सो मच गाइस।